अब के नए रेडमी फोन में या आपके फोन को अपडेट करने के बाद कॉल रिकॉर्डिंग में एक नया सिस्टम जुड़ के आ गया है। वो ये है कि जब भी आप अपने फोन में या अपने कॉल लॉग में जब कॉल लगाने के बाद कॉल रिकॉर्ड करते हो तो कुछ ऐसा साउंड आता है। This call is now being recorded. ये क्या है? ठीक है, ये साउंड जब हम कॉल रिकॉर्ड करते हैं तब आता है और जब ऑफ करते हैं ना तब आता है। भाई मेरे में तो नहीं आता। अब तुम सोच ये रहे हो कि भाई मेरे में क्यों नहीं आता, या तुम ये सोच रहे हो कि मेरा पुराना वाला वर्जन। ऐसा कुछ नहीं है, मेरा भी नया वाला वर्जन है। मेरे में भी ये सिस्टम था, मैंने बंद कर दिया। मैं इसी के लिए ये वीडियो बना रहा हूं भाई कि ताकि तुमको पता चले कि मैंने कैसे बंद किया, क्योंकि हर एक मसले का हल होता है, कहीं ना कहीं होता है। जैसे इस मसले का हल मेरे पास है, मैं बताऊंगा। ठीक है, अभी हम बात कर लेते हैं कि जब भी हम किसी के कॉल को रिकॉर्ड करते हैं तो रेडमी फोन में एक नया फीचर्स जुड़ गया है अपडेट करने के बाद, या नए वाले फोन में आने लगा है कि सामने वाले को भी वो साउंड सुनाई देता है जब भी हम कॉल को रिकॉर्ड करते हैं। भाई सबसे गंदा वाला फीचर यार, ऐसे कौन करता है यार? इतना घटिया फीचर्स कौन देता है? मेरा फोन है ना, मैं कॉल रिकॉर्ड कर रहा हूँ। अगर मैं कॉल रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो मुझे पता है कि मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। ये बात सामने वाले को बताने की क्या जरूरत है? अगर हमको बताने कि भाई मैं तुम्हारा कॉल रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो फिर मतलब क्या है भाई, है ना? तो इस चीज को कैसे बंद करना है ये मैं बताऊंगा। इसके पहले मैं बता दूं कि एक दोस्त ने, एक भाई ने कमेंट किया था मतलब वीडियो के ऊपर कि भाई रेडमी फोन में ये जो कॉल रिकॉर्डिंग होती है इसकी फाइल जाती कहाँ है? ठीक है, इसके लिए सबसे पहले मैं बता दूं कि भाई इसकी जो फाइल होती है ना, इसका कहीं भी फोल्डर नहीं बनता। हम जब भी किसी को फोन लगाते हैं, उसके फोन में कॉल रिकॉर्ड करते हैं ना, मतलब उसकी कॉल को रिकॉर्ड करते हैं, तो रिकॉर्ड करने के बाद उसके नंबर को जब हम ओपन करते हैं ना तो वहां पे रिकॉर्डिंग या माइक का ऑप्शन आता है। वो हमारी कॉल रिकॉर्ड हुई रहती है, वहीं पे वो शो करता है। अगर उनके साउंड रिकॉर्डिंग को अगर आप फाइल में सर्च करो तो भाई वो नहीं मिलने वाला। देखो, फाइल ढूंढने के लिए सबसे बेहतरीन चीज क्या है ना कि उनके फाइल जो होती है कॉल रिकॉर्डिंग की, वो आपको आपके फाइल में नहीं मिलेगी। सिंपली आप अपना कॉल लॉग खोलोगे ना, कॉल डिटेल्स खोलोगे तो उसमें वो रिकॉर्डिंग का सिस्टम आता है। उससे आप शेयर करो व्हाट्सएप पे शेयर करने के बाद वहां से उनकी कॉल रिकॉर्डिंग डिलीट कर दो। डिलीट करने के बाद जो आपने व्हाट्सएप पे शेयर किया है वो आप सेव कर लो, सिंपल। क्योंकि ये कॉल रिकॉर्डिंग जब से अपडेट हुआ है ना तब से आपको मिलता ही नहीं है भाई, इसकी फाइल कहीं सेव नहीं होती, इसका डायरेक्ट कॉल लॉग में ही मिलता है। ये तो हो गई फाइल की बात, जिस भाई ने पूछा था ये उसके लिए था। अब हम बात कर लेते हैं मेन टॉपिक पे, ये कि हम इसके कॉल रिकॉर्डिंग साउंड्स को बंद कैसे करें। ये जो बाद में जो मैसेज आता है ना कि हाँ आपने कॉल रिकॉर्ड कर लिया, आपने कॉल रिकॉर्डिंग को बंद कर दिया है, भाई प्लीज मैं बता रहा हूँ ये कैसे बंद होगा। मस्त चीज है, एकदम एंडिंग तक देखो। ठीक है, अब करना क्या है, सिंपली प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद मैं साइड में बता रहा हूँ, ध्यान देते रहो। ये नहीं कि मैंने मुंह से बोल दिया तुम गड़बड़ हो गए बाद में गाली देने लगो, ऐसा कुछ नहीं है। साइड में देखते रहो। प्ले स्टोर पे जाना है, प्ले स्टोर पे जाके आपको सर्च करना है TTSLEXX। ठीक है, एक सॉफ्टवेयर आएगा, उसको आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद ओपन का ऑप्शन उस पर नहीं देता है भाई, उस पर आप ओपन नहीं कर सकते, क्योंकि एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो सेटिंग में ही डायरेक्ट जाके काम करता है। ऐसे मतलब उसके जैसे कोई गेम ओपन करते खेलने के लिए ना, इसमें ऐसा कोई सिस्टम नहीं। इसको डायरेक्ट आप सेटिंग में जाके सर्च करना पड़ेगा। अब देखो कैसे सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको सर्च करना है TTSL। जब आप लिखोगे तो ऑटोमेटिक इसका एक फंक्शन आ जाएगा। फोन में मेरे पहले से, इसलिए वो ऑप्शन में टिक है। ऑप्शन पे टिक नहीं होगा जिसके फोन में, वो TTSL के ऑप्शन पे टिक करेगा। ठीक है, टिक करने के बाद आपको क्या करना है कि सिंपली आपको अपने कॉल लॉग में आना है। कॉल लॉग में आने के बाद अपने कॉल के इन्फो में जाना है। ठीक है, जो अपना सॉफ्टवेयर है ना, कॉल वाला एप्लीकेशन है ना, उसको होल्ड करके रखना है और ऐप इन्फो में जाना है। ऐप इन्फो में जाने के बाद आपको क्या करना है कि उसका जो डाटा है ना, स्टोरेज वाला डाटा है, उसको हम क्लियर कर देंगे। क्लियर करने के बाद हमको क्या करना है, फिर से कॉल को रिकॉर्ड करना है। आप जब कॉल को रिकॉर्ड करोगे तो वो ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग का मैसेज एक बार आएगा, तो वो आएगा, ऑन होगा और ऑफ हो जाएगा। ठीक है, फिर उस पर जो कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन होता है ना, हमें उसको कॉल रिकॉर्ड करना है। कॉल रिकॉर्ड करने के बाद जब आप कॉल रिकॉर्ड करोगे तो उस पर एक सेटिंग आएगी, उस सेटिंग को हमको ओके कर देना है। अब उसमें ओके लिखा रहेगा, जो भी लिखा रहेगा, स्टार्टिंग रिकॉर्डिंग लिखा रहेगा, हमको उसको ओपन कर देना। ठीक है, ओके करने के बाद भाई साहब आपकी सुविधा
चालू हो जाएगी, आपकी असुविधा दूर हो जाएगी। इससे बेहतरीन तो कुछ भी नहीं है। ये बेहतर तरीका है इस मैसेज को डीएक्टिवेट करने का। भाई मेहनत लगती है स्क्रिप्ट बनाने में, चीजों को करके दिखाने में आपके लिए, ताकि आपकी हेल्प हो सके। इतनी लंबी वीडियो थी, हमने भी मेहनत करी, आपने भी समय निकाला हमारी वीडियो के लिए, उसके लिए भी बहुत थैंक यू। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब कर दो।